सन 1903 हवाई जहाज के इन्वेंशन ने बदल दिया दुनिया के आने जाने का तरीका। 2022 वेदांतो लॉन्चेस एआई लाइव और ये बदलने वाला है दुनिया के सीखने का तरीका। इंटरैक्टिव क्लासेस, टॉप टीचर्स, सिर्फ 5,000 रुपए सालाना। Hello everyone, this is your master teacher Surabhi. How are you all doing today? So guys, welcome to the second session of the chapter Kings and Kingdoms. If you guys have not watched the first session, make sure that you watch it because it is really, really important to understand that before you enter the second part of the chapter. So I'm super, super glad that you guys are here today. Let me introduce myself to all of you. My name is Surabhi Gupta and I take social studies here on the Young Wonders channel and on the Vedantu platform for class 6, 7 and 8. I have done my bachelor's from Lady Sri Ram College, Delhi University, and my master's from Jawaharlal Nehru University, also in Delhi. And right now I'm in the beautiful city of Bangalore, just living here and teaching you guys SST. So that is a little bit about me. Now, before we start today's session, do not forget to quickly click on that thumbs up to mark your attendance. Thumbs up de dena guys, bhulna mat. Subscribe to the channel if you're new to the channel so that you do not miss out on any of the new updates. Also remember that throughout the week, we also have live sessions jahan par hum V-quiz lete hain chapter ka. So make sure that you do not miss it. How will you make sure? By checking our community page regularly or my Instagram page, which is surabhi.vedantu. I think is my pen. All right. Let me just write it here. Just a second. Let me change my ink color. Which is surabhi.vedantu, surabhi.vedantu. You can also follow me on my Instagram page where I will always post if I am having a live session that day. Community page hai, Young Wonders ka, us pe bhi hoga, and Telegram page hai, us pe bhi hoga. So if you do not want to miss out on any of the live sessions, make sure that you subscribe to the channel. Before we start today's session, there is a fun fact. What is the fun fact? Pandas don't have particular sleeping spots. They simply fall asleep wherever they happen to be. दो तरीके के ह्यूमन बींग्स होते हैं। नॉर्मल ह्यूमन बींग्स जो सोचते हैं कि हम बिस्तर पे ही सोएंगे, बिस्तर पे, दिस इज आवर स्पॉट ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द बेड एंड दिस इज वेयर वी विल हैव अ गुड नाइट स्लीप। एंड देन देयर आर पांडास लाइक मी हु कैन स्लीप एनीवेयर। सो इफ यू टेल मी नाउ कि मैम गो टू स्लीप, आई विल स्लीप राइट हियर। I mean that much how, like that is how much I love sleep. Let me know in the comment section below if you are a panda or a normal human being. All right. So let us very, very quickly go over what we did in the last class. So guys, in the last class, we looked at how new dynasties came up between the year 700 and 1750. That is your medieval period. We looked at how, you know, these kings administered their entire kingdom. We looked at the concept of Ur, Nagaram, Naru, Sabhas, etc. Samajh nahi aa raha to wo video pakka dekh lena. And then we finally looked at how wars or battles were fought for wealth. And we looked at three important battles. एक है आपका tripartite struggle कन्नौज के लिए, दूसरा है जब मोहम्मद when हमारे जो temples थे वो constantly they were invaded, right? And the final one, that is by मोहम्मद गजनी. And the third one and the final one and the most important one is how मोहम्मद घोरी defeated Prithviraj Chauhan in the year 1192. And that is when we see the entry of Muslim rulers in India. These three very important battles hai. Guys, again, I'm repeating it. If you've not watched that video, make sure that you watch it. Okay? Aaj hum log kaafi interesting cheez dekhne wale hain. We are going to look at an empire of southern India called the Chola Empire. Chola Empire ke bare mein hum zyada hume pata nahi hai as compared to Delhi Sultans and Mughal Empire, which is a shame because the Chola Empire were actually very impressive. Back, you know, in the 7th century, they had very huge and powerful navy fleets. India hi nahi, wo Sri Lanka, Indonesia tak jaake loot ke wahan ke kingdoms ko wapas aa jate the. That is how strong they were. Right, so we're going to look at a case study of Cholas. How did they emerge? What kind of administration took place under the Chola Empire? And a little bit about them. What were the kind of paintings that were popular, temples that were popular, etc. So, सबसे पहले हम देखेंगे कि Chola Empire established कैसे हुआ.
So if you remember your 6th standard history, initially this area was ruled by the Pallavas. याद है? भूल गए? मैम कुछ नहीं याद हमको, 6th standard तो बहुत ही पहले किया था. आई नो बट मैं बता रही हूँ आपको कि पहले दिस एरिया वॉज रूल्ड बाई द पल्लवास. तो पल्लवास के अंदर दो यू नो देवर टू सबॉर्डिनेट्स और सामंत्स. बताया था ना समानतास क्या होता है, सबॉर्डिनेट टू द किंग. दो समानतास थे, एक थे विजयालाया ऑफ द चोला फैमिली एंड देन यू हैड मुत्थरैयर. ठीक है, तो विजयालाया ऑफ द चोला फैमिली, जो विजयालाया थे चोला फैमिली के, उन्होंने मुत्थरैयर को हराकर अपना चोला किंगडम एस्टैब्लिश किया. व्हाट डिड विजयालाया डू? ही डिफीटेड मुत्थरैयर. व्हाई डिड ही डिफीट मुत्थरैयर? बिकॉज मुत्थरैयर कंट्रोल्ड द वेरी फर्टाइल डेल्टा एरिया. जो कावेरी रिवर जब सी को कनेक्ट करता है ना, उस एरिया को डेल्टा बोलते हैं. ठीक है, तो उस एरिया को मुत्थरैयर कंट्रोल करता था. इट वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट एरिया, वेरी पावरफुल, बिकॉज इट वॉज वेरी फर्टाइल. तो विजयालाया ने उनको हराया एंड ही एस्टैब्लिश्ड हिज चोला किंगडम. धीरे धीरे वो इतने पावरफुल होते गए, इतने लोगों को चोला यू नो विजयालाया ने हराया, दैट ही इवन ओवर थ्रू द पल्लवा ओवरलॉर्ड्स एंड एस्टैब्लिश्ड द चोला डायनेस्टी. द मोस्ट पावरफुल चोला रूलर एस्टैब्लिश तो विजयालाया ने किया, बट उसको बढ़ाया किसने? राजा राजा वन ने. सो विजय राजा राजा वन वाज वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल चोला रूलर्स, राइट? बोथ राजा राजा वन और एक और किंग था राजेंद्र, हु आर क्वाइट फेमस एज रूलर्स. नाउ जैसे मैं आपको पहले भी बोला है 7th स्टैंडर्ड हिस्ट्री में कि व्हेनेवर अ किंग विंस समथिंग, यू नो एक डायनेस्टी एस्टैब्लिश करते हैं, एक एम्पायर एस्टैब्लिश करते हैं टू शो देयर वेल्थ टू पीपल सो दैट पीपल एक्सेप्ट देम एज रूलर्स, रूलर्स यूजुअली बिल्ड ह्यूज ब्यूटिफुल टेम्पल्स. ठीक है, टेम्पल वो लोग बिल्ड करते थे. सो द बिग टेम्पल्स ऑफ थंजावुर, गंगाईकोंडा चोलापुरम, ऐसे याद करो. ठीक है, गंगाईकोंडा चोलापुरम, ये जो टेम्पल्स थे इन दोनों जगह पे, दे वर मेड बाय राजा राजा एंड राजेंद्र वन, राइट? नाउ ये जो टेम्पल्स थे, जैसे आजकल जब हम बोर होते हैं तो हम लोग मॉल जाते हैं. मॉल इज अ प्लेस वेयर एवरीवन कम्स टुगेदर टू चिल. पहले चिल के लिए क्या होता था? मॉल तो होते नहीं थे, टेम्पल्स होते थे. Temples would be a place where people would come. Temples ke charo taraf, not only, it was not only a place of worship, you know, it was a place of social gathering. For example, temples ke charo taraf mela lagta tha, jahan par aapke garland makers bhi the, sculpture makers bhi the, dance bhi hota tha, singing bhi hota tha, gudiya ke baal bhi milte the, you know, that cotton candy that we say, right? All of this was found around the temple. चोला टेम्पल्स विद द न्यूक्लियाई ऑफ सेटलमेंट. मतलब टेम्पल जब बिल्ड हुआ तो टेम्पल बनाने वाले लोग टेम्पल के चारों तरफ रहने लग गए, फार्मर्स रहने लगे, गार्लैंड मेकर्स, पीपल हु डिपेंडेड अपॉन द टेम्पल फॉर देयर लाइवलीहुड स्टार्टेड लिविंग अराउंड द टेम्पल. इट वॉज अ हब ऑफ इकोनॉमिक, सोशल एंड कल्चरल लाइफ. चिल करने का मतलब, ये अंग्रेजी का मतलब है, जस्ट टू चिल पीपल वुड गो टू टेम्पल्स. इट वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट सोशल हब वे पीपल वुड गो टू मीट ईच अदर, कल्चरल बिकॉज वहां पर क्राफ्ट, आर्ट, सिंगिंग, यू नो ये सब बहुत होता था. इकोनॉमिक बिकॉज पीपल वुड ट्रेड आउटसाइड द टेम्पल, यू नो, सेल प्रोडक्ट्स एक्सेट्रा. Now, Chola Empire के अंदर one of the most popular you know artifacts that used to be sold was the bronze images. ऐसे bronze images I'm sure आपने देखे होंगे, घर पे भी होंगे आपके, beautiful bronze you know idols of god and of different figures made up of bronze was quite famous under the Chola Empire. And कभी god के भी idols होते थे and कभी कभी devotees के भी, you know, people who are worshipping god. All right. Now we come to the next part. How is it that the Chola Empire achieved so much? Not only did it become this huge dynasty that ruled southern part of India for so long, but as I told you, they went to Sri Lanka, they went to Indonesia, to all of these places, right? To rule to nahi kahungi, but to loot that area. The reason for that is agriculture. तो चोला एम्पायर है वो इतना प्रॉस्पेरस इसलिए था बिकॉज रिवर कावेरी पास्ड थ्रू इट एंड द एंटायर लैंड अराउंड रिवर कावेरी वाज वेरी फर्टाइल. और मैंने आपको बोला है, द लैंड इज फर्टाइल, द फार्मर्स आर प्रॉस्पेरस, इफ द फार्मर्स आर प्रॉस्पेरस, किंग इज अर्निंग मोर मनी, इफ द किंग इज अर्निंग मोर मनी, ही कैन स्पेंड मोर ऑन नेवी फ्लीट एंड वॉरफेयर एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, है ना? तो कावेरी रिवर की वजह से वो लैंड काफी फर्टाइल था. नॉट जस्ट दैट, इरीगेशन वॉज समथिंग जो वहां के किंग्स काफी यू नो दे वर पॉपुलर इन स्पेंडिंग मनी ऑन इरिगेशन. नाउ व्हाट इज इरिगेशन? इमेजिन यू आर अ फार्मर एंड यू हैव अ पीस ऑफ लैंड.
है ना? आप क्रॉप्स कैसे ग्रो करोगे? यू नीड वाटर, यू विल वेट फॉर रेन गॉड टू गिव यू वाटर। बट लेट अस से उस दिन रेन गॉड आपसे, भगवान गुस्सा हो गए, बारिश नहीं दी उन्होंने उस समर, बहुत बार होता है, देन हाउ विल यू गेट वाटर टू योर लैंड? यू विल ईदर मेक अ वेल, है ना, और यू विल गेट वाटर फ्रॉम द रिवर टू योर लैंड। This artificial way, human way of getting water to the land is called irrigation, right? So irrigation, जैसे Persian wheel आपने पढ़ा था first chapter में, that was something that was introduced to for irrigation. तो जब ये सब inventions होने लगे, that is when more and more forest started being cleared up, deforestation होने लगा, so that more and more land can be used for agriculture. Embankments were built. What is embankments? जैसे आपका रिवर हो गया, बहुत ज्यादा बारिश हो गई तो फ्लड हो जाता है नियर बाय एरियाज, तो यूजुअली सैंड के जो बोरे होते हैं उनको रिवर के साइड में लगा दिया जाता है, दे आर कॉल्ड एम्बैंकमेंट्स, राइट? तो एम्बैंकमेंट्स बिल्ड करते थे सो दैट वाटर ओवरफ्लो ना करे, है ना, फ्लडिंग ना हो, वेल्स वर डग, टैंक्स वर कंस्ट्रक्टेड, राइट? तो प्रॉपर इरीगेशन मेथड्स वर यूज्ड एंड दैट मेड तो चोला एम्पायर सो प्रॉस्पेरस दैट राइस जो क्रॉप था, जो पॉपुलर क्रॉप था, दैट वाज ग्रोन ट्वाइस अ ईयर, ठीक है? द नेक्स्ट पार्ट इज एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द एम्पायर। नाउ आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दिस, बट एक और बार बता देती हूँ, पूरे चोला एम्पायर में जहां पर आपके फार्मर्स रहते थे, वेयर द फार्मर्स लिव्ड, दैट एरिया वॉज कॉल्ड उर। उर छोटे छोटे विलेजेस जहां पर फार्मर्स रहते थे उसको क्या बोलते थे? उर। और ये जो सारे उर है, ग्रुप ऑफ विलेजेस टुगेदर, उनको मिला के बोलते थे नाडू, समझ गए? छोटे छोटे एरिया जहां पेजेंट्स रहते थे, फार्मर्स रहते थे, उसको क्या बोलेंगे? उर। और सारे उर टुगेदर इज कॉल्ड नाडू। तमिलनाडु जो वर्ड है उसका मतलब ही है ग्रुप ऑफ विलेजेस वेयर तमिल इज स्पोकन, सो नाडू इज नथिंग बट अ ग्रुप ऑफ उर और ग्रुप ऑफ विलेजेस, ठीक है? अब जो आपका नाडू है, नाडू में जो विलेज काउंसिल होता था, दैट वाज द वन हु परफॉर्म्ड वेरियस एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस। विलेज काउंसिल में इंपॉर्टेंट लैंडलॉर्ड्स होते थे, बिग फार्मर्स होते थे, जो एडमिनिस्ट्रेशन का काम करते थे और जस्टिस का काम करते थे। व्हाट डज दैट वर्ड मीन? डिस्पेंसिंग जस्टिस। It means that if there is any law and order problem that is taking place, then the village council would handle it in the ur. Usually जो विलेज काउंसिल का पार्ट होता था, दे वुड बी रिच लैंडलॉर्ड्स, वेरी पावरफुल लैंडलॉर्ड्स। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम आज पॉलिटिक्स की बात करें, इंडियन पॉलिटिक्स की बात करें, तो बहुत बार हम बोलते हैं कि अगर आपके पास पैसा है, अगर आपके पास पावर है, तो आप जाओ पॉलिटिक्स में, नहीं तो आपका कुछ नहीं होगा, राइट? सिमिलरली द अर्लियर टाइम्स ऑल्सो द रिच पेजेंट्स, द रिच लैंडलॉर्ड्स, स्पेशली ऑफ द वेल्लाला कास्ट, काफी पावरफुल थे, दे वर यूजुअली अ पार्ट ऑफ द विलेज काउंसिल एंड दे वर द वंस हु वुड कंट्रोल द एंटायर नाडू। अब क्योंकि दे आर एडमिनिस्ट्रेटिंग द नाडू, दे आर हेल्पिंग द किंग एंड रूलिंग द किंगडम, तो किंग्स उनको खुशी में बिग टाइटल्स देते थे। फॉर एग्जाम्पल, मुवेन द वेलन, मुवेन द वेलन मतलब अ वेलन और पेजेंट सर्विंग थ्री किंग्स। इतना बड़े फार्मर हो, पेजेंट हो, कि आप तीन किंग्स को सर्व कर रहे हो, इट्स जस्ट अ वे ऑफ सेइंग दैट यू आर अ बिग मैन। और अरैयर chief, this was a way of you know, the kings saying, telling thank you to these people who administered the nadu and giving them respect, ठीक है? अब चोले एम्पायर में कुछ ऐसे लैंड एरियाज भी थे जहां ब्राह्मण्स रहते थे। रिमेंबर व्हेन ब्राह्मण्स वुड राइट अमेजिंग थिंग्स अबाउट द किंग, प्रशस्ति लिखते थे, तो किंग रिटर्न में ब्राह्मण्स को लैंड ग्रांट देते थे, तो वो वाला लैंड जहां ब्राह्मण्स रहते थे उसको बोलते हैं ब्रह्मदया, राइट? अब ब्रह्मदया कहीं भी जब लोग रह रहे हैं तो उसका एडमिनिस्ट्रेशन करना जरूरी है, तो ब्रह्मदया का जो एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल है उसको उन्होंने बताया, द नेम ऑफ इट वॉज असेंबली और सभा। तो जो रिच ब्राह्मण लैंड ओनर्स थे, दे यूजुअली बिलोंग टू द असेंबली और द सभा, एंड दे वुड एडमिनिस्ट्रेट, यू नो, द ब्राह्मण्स, मेक श्योर दैट देयर इज नो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम एक्सेट्रा, ठीक है? अब कुछ कुछ एरियाज होते हैं जहां सिटी होता है ना, वेर योर मर्चेंट्स लिव, वेर यूजुअली यू नो योर ट्रेडर्स लिव, तो ये ट्रेडर्स ने भी अपनी एसोसिएशन बना ली कॉल्ड द नगरम्स। हर जगह ही होते हैं ट्रेडर्स,
है ना, ब्रह्मदया में भी होंगे, और में भी होंगे, ट्रेडर्स आर एवरीवेयर, ट्रेडर्स आर पीपल हु आर सेलिंग थिंग्स। इफ आई एम सेलिंग अ पेन, आई एम अ ट्रेडर। तो ट्रेडर्स ने अपने इंटरेस्ट को, अपने आप को बचाने के लिए, मतलब एक तरीके से प्रोटेक्शन के लिए, दे मेड एन एसोसिएशन कॉल्ड द नगरम। ठीक है, now how do we know about all of this? I mean, it's not like we have someone from this, you know, 7th 8th century coming to us and saying, dude, you know what has used to happen in our society. No, right? So we get so much information from certain inscriptions that we have found in Uttaramerur in Chengalpet district of Tamil Nadu, jahan main paida hui thi, by the way, right? So it gives us a lot of details about the way in which the sabha, jo village council hai, jo administrator hai, wo kaise organize kiya jata tha. So for example, today we have a government and then we have a ministry of education, ministry of agriculture, है ना, अलग अलग ministries होती है। वैसे ही जो सभा है उसमें भी अलग अलग committees होती थी, जैसे committee of irrigation, garden, temple, that would look at different works, right? अगर आपको सभा का पार्ट बनना है, if you want to be a part of the administrative council, कैसे बनोगे? तो एक मटका लिया जाता था, उसमें all the names of eligible people who can be a member, उनके नाम डाल दिए जाते थे। फिर एक रैंडम बच्चे को उठा के बोला जाता था, आप नाम उठाओ, लॉटरी सिस्टम, नाम उठाया जाता था, एंड दैट इज हाउ पीपल वुड बी सिलेक्टेड। आज कैसे होता है जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि यहाँ तो लॉटरी सिस्टम होता है, आज कैसे इलेक्शंस होते हैं, एंड डू यू थिंक दिस लॉटरी सिस्टम इज बेटर और द सिस्टम दैट वी हैव टूडे दैट इज प्रॉपर इलेक्शंस डेमोक्रेसी इज बेटर? ये जरूर बता देना, आई वुड लव टू नो योर थॉट्स ऑन इट, राइट? सो लेट अस लुक एट द होमवर्क ऑफ द डे। तो गाइस दीज आर, ओ आल्सो लॉट्स ऑफ यू इन द कमेंट सेक्शन हैड रिटन, मैम होमवर्क कर रहे हैं पर होमवर्क सुपरस्टार्स का है। तो गाइस व्हेनेवर वी हैव द वीक क्विज लाइव सेशन, दैट इज व्हेन आई पुट होमवर्क सुपरस्टार्स, सो दैट यू नो लाइव सेशन में मैं आपको कॉल आउट दे सकूं। सो मेक श्योर दैट यू पुट इन योर होमवर्क्स डाउन बिलो, पॉज कर दो वीडियो, क्वेश्चन पढ़ लो और अपना होमवर्क नीचे दे देना। सो देर आर फोर क्वेश्चंस एंड वन एक्स्ट्रा क्वेश्चन दैट आई हैव गिवन यू इन द मिडिल, वेयर आई वांट टू नो योर थॉट्स अबाउट द इलेक्शंस दैट टुक प्लेस देन व्हिच वाज अ लॉटरी सिस्टम एंड इलेक्शंस दैट टेक प्लेस नाउ, व्हिच डू यू थिंक इज बेटर? ठीक है, अब गाइज नाउ दैट वी हैव कंप्लीटेड द चैप्टर एंड अंडरस्टूड हाउ द चोला एम्पायर टुक प्लेस, आई हैव वेरी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट टू मेक। All grade 7 students, and guys, this is important. Why is it important? Because this, what I'm telling you right now, is only valid 31st hota hai na, May, is only valid till 31st May, and that is it. ठीक है, 31st May तक जिन बच्चों ने वेदांतु में enroll किया, ठीक है, उन लोगों को first of all, what are the subjects that are taught? English, physics, chemistry, biology, and maths. SST का है गाइस, SST अभी के लिए वेदांतु में बंद कर दिया गया है। तो यू कैन लर्न SST फ्रॉम मी राइट हियर ऑन YouTube, वेयर आई हैव स्टार्टेड टीचिंग इन डिटेल, सो दैट आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो SST यू कैन लर्न फ्रॉम मी राइट हियर ऑन वेदांतु, बट फॉर ऑल अदर सब्जेक्ट्स, फॉर फिजिक्स, फॉर केमिस्ट्री, फॉर बायोलॉजी, फॉर इंग्लिश एंड फॉर मैथ्स, फॉर ऑल ऑफ दीज फाइव सब्जेक्ट्स वेयर यू आर गिवन प्रॉपर क्लासेस, रिविजन कराया जाता है, टेस्ट एंड असाइनमेंट्स मिलते हैं हर चैप्टर के बाद, यू गेट नोट्स। Trust me, the kind of content that we are giving right now, जिस तरीके की classes होती है, notes होते हैं, बहुत ही amazing होते हैं, अच्छी तरह आपको समझ आ जाएगा सारा chapter, सारा concept। Maths जैसे subject में जहाँ बहुत practice चाहिए होती है, you get reference books, तत्वा books होंगी आपको, reference books होंगी, जिसका आपको PDF भी मिलेगा। All of this is available to you for 5,000 rupees only for the entire year till your final exams next year. सोच लो। And if you use my coupon code SUGPRO, I will make sure that you get the best batch. And not just that, you get a flat discount that आपको बस pay करना पड़ेगा 4,500 rupees. Right? You have to pay only 4,500 rupees for the entire year. And 31st May के बाद क्या होगा? The fees is going to increase. कितनी increase होगी? That I cannot tell you right now. I'm not allowed. But let me say it's almost double. से ज़्यादा. हाँ, maths अच्छी है मेरी, double से ज़्यादा. Right? So make sure guys, if you are thinking of joining, अभी join कर लो. इतनी fees कभी नहीं होगी. अगर होगी तो बाद में December में होगी. 3 महीने के लिए इतनी हो जाएगी. But that is not worth it. तो अभी ले लो for the entire year. You are getting everything that I'm telling you right now.
If you want to join Pro Classic में you have doubts app after class also that you get and आपको जो books है वो आपको घर पे मिलेगी, जो reference books है, तत्वा books है, smart books है, वो आपको घर पे मिलेगी, that is for 20,000 rupees per year. Again, if you use my coupon code SUG Pro, वो सस्ता हो जाएगा, ठीक है? फिर प्रो प्लस वाली भी कुछ क्लासेस होती है. प्रो प्लस आर फॉर दो स्टूडेंट्स हु वांट टू लर्न फ्रॉम अस इन अ लाइव क्लास, हु वांट टू इंटरैक्ट विद अस, जहां पर हम बच्चों को अनम्यूटेड अनकैम रखते हैं, जैसे होम ट्यूशंस नहीं होते है ना, पूरे टाइम आप चेहरा शक्ल देख सकते हो टीचर और स्टूडेंट की, वैसी क्लासेस होती है वेर वी हैव अ लॉट ऑफ इंटरेक्शन, वेर वी टॉक टू पेरेंट्स आफ्टर एवरी क्लास, वेर वी मेक श्योर द टीच एंड एवरी क्वेश्चन इज अंडरस्टूड बाय यू, वेर यू गेट तत्वा बुक्स ऑल्सो, यू गेट पीडीएफ ऑल्सो, वेर द मास्टर टीचर इज देयर विद यू, टेस्ट एंड असाइनमेंट्स ऑल्सो, डाउट्स आफ्टर क्लास ऑल्सो, सब कुछ आपको मिलेगा प्रो प्लस में. दैट इज फॉर 40,000 फॉर 1 ईयर, बट अगेन इफ यू यूज अ कूपन कोड SUG Pro तो काफी अच्छा डिस्काउंट मिलता है एंड यू गेट अ वेरी गुड बैच, ठीक है? तो ये तीन आपके सामने है, यू नो यू हैव ऑल ऑफ दीज थ्री डिफरेंट कोर्सेस. आई वुड से इफ यू आर जॉइनिंग वेदांतु फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम एंड आपको बस थोड़ी हेल्प चाहिए, प्रैक्टिस चाहिए, जॉइन प्रो लाइट. बट इफ यू आर समवन हु वांट्स दैट पर्सनल इंटरेक्शन विद द टीचर, कि मैम को कभी भी फोन करके डाउट पूछ ले, या फिर क्लास में अनम्यूट अनकैम्ड रहे, हम बातें करना चाहते हैं, डिस्कशन करना चाहते हैं, यू नो, देन टेक प्रो प्लस बिकॉज इट इज वर्थ इट. मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इवन आई स्टार्टेड टेकिंग प्रो प्लस, सो आई फील दैट यू नो हाँ फर्क पड़ता है, बट डिपेंड्स ऑन व्हाट योर रिक्वायरमेंट इज एज अ स्टूडेंट, ठीक है? तो गाइज रिमेंबर 31 मई तक ज्वाइन कर लो, फीस कम है, उसके बाद बहुत बढ़ने वाली है. फॉर द एंटायर ईयर 4,500 रुपीज, फॉर 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 IIT JEE, कोई भी आप तैयारी करो, फाउंडेशन कोर्स जहाँ पर सिर्फ मैथ्स और साइंस है, यू नो इफ यू वॉन्ट टू गो डू योर JEE लेटर, सब कुछ 4,500 रुपीज के अंडर है. So make sure that you quickly join right now. The link is in the description box if you want to know the details. And you can find out about it. Just remember to use my coupon code SUGPRO, जिसमें मुझे कुछ पैसा नहीं मिलता, 4,500 में मुझे कुछ नहीं मिल रहा. हाँ, प्रो प्लस लोगे तो मुझको काफी लगता है कि यार मतलब मेरे ही बैच में आना चाहता है लगता है बच्चा, तो आई फील हैप्पी. बट प्रो लाइट इज समथिंग दैट ओनली आई नो हु इज जॉइनिंग एंड आई फील हैप्पी अबाउट इट. तो इफ यू वॉन्ट यू कैन गेट अ गुड डिस्काउंट, गेट अ गुड बैच एंड यू कैन क्विकली ज्वाइन वेदांतु 31 मई से पहले गई, उसके बाद पक्का कह रही हूँ फीस बढ़ेगी, ये मुझे बताया गया है, ठीक है? तो आई वुड से ज्वाइन राइट नाउ. ऑल्सो यू कैन फॉलो मी ऑन माई इंस्टाग्राम पेज surbhi.vedantu, वहाँ भी आके मुझसे बातें कर सकते हो. द टेलीग्राम चैनल इज t.me/vedantujunior. थम्स अप टू शो मी योर अटेंडेंस, कॉमेंट योर होमवर्क आंसर्स बिलो आफ्टर द वीडियो एंड्स, एंड डू शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स. दिस इज योर मास्टर टीचर सुरभि साइनिंग आउट फॉर द डे. बाय बाय, हैव एन अमेजिंग डे.